हेलो व्यूवर्स, आज हमारे पास रफ़ीक होंडा सेंटर पे आई है CD70 2007 मॉडल फुल रिस्टोरेशन के लिए। ये गाड़ी फ्रंट एंड एक्सीडेंटल है। इसकी फुल बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन होगी 2007 मॉडल के अंदर OEM। तो इसके प्रोसेस का स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाते हैं और इसका प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। होंडा CD70 2007 मॉडल की रिस्टोरेशन कंप्लीट हो चुकी है। इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हमने आपको इस वीडियो में दिखाया। चलते हैं इसके फाइनल शॉट्स की तरफ और यूज़र के रिव्यू की तरफ। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करिएगा और इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफिज़।
जी आए, ये है हमारे CD70 2007 के ओनर, जिन्होंने बॉडी वाइज पूरी गाड़ी तैयार कराई है रफीक होंडा सेंटर से। ठीक है, आज ये हफ्ते बाद आए हैं गाड़ी की इंस्पेक्शन के लिए। ठीक है, इन माशाल्लाह इंस्पेक्शन इनकी वेल एंड गुड हुई है, तो इनसे रिव्यू जानते हैं। जी भाई, कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका रफीक होंडा से? भाईजान बहुत अच्छा रिव्यू रहा है, आपने बहुत दिल से काम किया है होंडा सेंटर पे। रफीक सेंटर पे हमें बहुत अच्छी चीज़ें आ गए, जेन्युइन चीज़ें और जेन्युइन स्पेयर पार्ट मिलता है यहाँ पे। और अच्छी जो सी है ना, हमारी जो सी रिकमेंड है यहाँ पे है। और होंडा के अलावा कोई भी मुझे ना अच्छी रिकमेंड नहीं मिली है। आपने जो काम हमें करके दिखाया ना, हम दोबारा आए हैं इस वजह से। तो भाई ने बहुत अच्छा काम किया। और सबसे अच्छी जो बात इनकी लगी है, ये दिल से बहुत अच्छे भाई हैं, दिल से मोहब्बत करते हैं हमारे साथ। सब लोगों को कहूँगा यहाँ पे आए और अपनी आगे बाइक का काम करें। शुक्रिया जी।